आपका बच्चा सर्दी खांसी से परेशान है। दवा देने से पहले ये 5 आसान घरेलू उपाय अपनाइए। पहला, तुलसी का गुनगुना पानी। यह इम्यूनिटी बढ़ाता है और खांसी में राहत देता है। दूसरा, हल्दी वाला दूध सूजन कम करता है और आरामदायक नींद में मदद करता है। तीसरा, हल्की भाप नाक खोलती है और जकड़न कम करती है। चौथा, अजवाइन की पोटली सीने के पास रखने से ठंड में आराम मिलता है। पांचवा, गुनगुने तरल पदार्थ जैसे सूप या पानी गला साफ रखते हैं। अगर लक्षण ज्यादा हो तो डॉक्टर से जरूर सलाह लें। ऐसी ही सेफ पेरेंटिंग टिप्स के लिए टोटो किड्स को सब्सक्राइब करें।